कॉमन कोल्ड एंड कफ, सामान्य सर्दी जुकाम एवं खांसी। सर्दी जुकाम जो कि वायरस इन्फेक्शन होता है, जो वायरस के द्वारा होता है। 200 से अधिक वायरस जो कि सर्दी जुकाम के लिए जिम्मेदार होते हैं, परंतु 50% लोगों में देखा गया है कि रीनो वायरस, आपको फिर से बताता हूँ, रीनो वायरस जो कि 50% लोगों के सर्दी जुकाम के लिए भूमिका निभाता है, जिससे हमें सर्दी जुकाम होते हैं। और इसके कुछ लक्षण भी प्रकट होते हैं, जैसे नाक बंद होना, नाक बहना, कोई चीज़ सूंघ ना पाना, बार बार छींक आना जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। और कुछ कारण भी हो सकते हैं यदि आपको कॉमन कोल्ड है। कोई व्यक्ति संक्रमित है, यदि वह छींकता है, खांसता है, भाषण दे रहा है, तो उसके नाक के कण किसी ऐसे स्थान पे पड़ते हैं जैसे कि वो दरवाजे की कुंडी पर, जिसे हम टच करते हैं। कफ, खांसी क्या है, जिसे हम सामान्यतः ट्यूसिस भी कहते हैं। खांसी यदि हमारे नाक में कोई सूक्ष्म जीव, धूल के कण, मिट्टी के कण प्रवेश कर जाते हैं, जिसे हमें छींक आती है, जो कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को क्लीन करती है। खांसी अगर यदि आपको आ रही है तो वह सामान्यतः ठीक हो जाती हैं कुछ ही दिनों के अंदर, लेकिन यदि अधिक दिनों तक आ रही है, कुछ महीनों तक, तो कुछ डिजीज़ भी हो सकते हैं, उसे हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। इसके लक्षण, खांसी आने के कई लक्षण हो सकते हैं, जो कि खांसी, विभिन्न प्रकार के खांसी के लिए अलग अलग लक्षण हो सकते हैं। और इसका निवारण कैसे किया जा सकता है, हमें गुनगुने पानी में नमक डालकर उसका गलाला करना चाहिए। शहद जो कि काफ़ी लाभकारी होता है, हमें अदरक वाली चाय पीनी चाहिए।